किसी भी कीपैड फ़ोन का चार्जिंग जैक करना बहुत आसान है। आप देखिए कैसे चेंज करता हूँ मैं। ये कीपैड है, पहले इसका ये उतार के इसकी साइड में रखिए और इसमें वाटर डैमेज है, थोड़ा क्लीन कर लेते हैं। मैं 530 फोलगॉन इस्तेमाल करता हूँ। कई भाई पेट्रोल भी इस्तेमाल करते हैं, पर ये पेट्रोल से ज़्यादा बेस्ट है। इसको अच्छे से क्लीन कर लिया। किसी भी मोबाइल का अगर हम चार्जिंग जैक करें तो जैक को लगाने से पहले थोड़ा साफ़ कर ले। उसके बाद हम ये हॉट गन से इस चार्जिंग जैक को पहले निकाल लेते हैं। इसके प्रिंट तो मिस है कस्टमर के। इसमें कस्टमर का कहना था कि ये चार्जिंग कर नहीं रहा, जैक नया डलवाया था, उसके बावजूद भी ये दिक्कत आ रही है, पर इसमें प्रिंट मिस है। इसका चार्जिंग जैक के प्रिंट भी ट्रेस करने पड़ेंगे हमको। पॉज करिए वीडियो। हमने ये प्रिंट इसके मिस है। इसमें से कस्टमर का कहना था कि इसका चार्जिंग का जैक डलवाया था पर चार्जिंग कर नहीं रहा। इसके प्रिंट भी मिस है कस्टमर के मोबाइल के। इसमें ऐसे हल्का सा प्रिंट दिख रहा है। इसमें यहाँ से जंपर, हम इसको यहाँ से जंपर लगा देंगे जंपर वायर की मदद से। हमारे पास जंपर वायर है। ये हमने जैक लिया, इसको हम थोड़ा सा बैक साइड में सोल्डिंग लगा देते हैं और हल्का सा यहाँ पे पेस्ट का इस्तेमाल कर देते हैं। जैक बहुत बढ़िया तरीके से मतलब लग जाएगा। हमें कोई ज़्यादा पेस्ट लगाने की ज़रूरत नहीं। कई दुकान बहुत ज़्यादा पेस्ट लगाते हैं। हमको हल्का सा ही पेस्ट लगाना है ज़रूरत के हिसाब से, बाकी आप देख लेना। हम इसको एयर हॉट गन से नीचे से हॉट करेंगे ताकि इसका बेस मजबूत हो जाए। हमने इसके नीचे एयर हॉट गन से हॉट करके इसका बेस मजबूत कर लिया है। अब हम जंपर लगाएंगे जंपर वायर की मदद से। और इसके लिए ठीक है, ये हमने इसमें यहाँ पे जंपर लगाया। हम इसको माइनस को जो पहले ग्राउंड का जो जंपर है उसको लगा देते हैं। कहीं पे भी लगा दो जहाँ पे ग्राउंड बोल रहा हो। ये हमने यहाँ पे लगा दिया। अब हम पॉजिटिव का जंपर लगाएंगे। पॉज कर देंगे। ये हमने पॉजिटिव में जंपर लगा दिया है। मेरा फ्रेंड है, ये एक सिंगर है मेरा, मतलब कैमरामैन जो है, बहुत अच्छी सिंगिंग करती है। मैं इनसे कहूँगा कोई गाना सुनाओ अपनी आवाज़ में। प्लीज़ आप सुनाओ गाना अपनी आवाज़ में। मुझे सुनाना चाहते सुनवा गए।
ये जैक लग गया, अब उसको हम चेक करेंगे। करता देखो भी चार्जिंग करेगा ये चार्जिंग, हाँ दिखाने लग गया चार्जिंग। ये देखो, प्लीज़ ब्रदर एंड सिस्टर चैनल सब्सक्राइब कर देना।